हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। आज अपन बनाने जा रहे हैं सलाद। दो ककड़ी लेंगे, दो टमाटर लेंगे, शिमला मिर्च लेंगे, एक प्याज लेंगे, नींबू लेंगे, ककड़ी लेंगे। ककड़ी को अच्छे छील लेंगे आराम आराम से। ऐसे आपको सारी ककड़ी छील लेना है। हम दोनों ककड़ी को अच्छे छील लिया। छीलने के बाद ककड़ी को बीच में से काट लेंगे। काटने के बाद बीच में से और काटेंगे। बीच में काटने छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे ककड़ी को। ऐसे आपको सारी ककड़ी काट लेना है, लंबी लंबी स्लाइस। आप देख सकते हो हमने ककड़ी की लंबी लंबी स्लाइस काट ली है। लंबी लंबी स्लाइस काटने के बाद शिमला मिर्ची लेंगे। शिमला मिर्ची की लंबी लंबी स्लाइस काट लेंगे एक एक करके। ऐसे आपको सारी शिमला मिर्ची काट लेना है। आप देख सकते हैं सारी शिमला मिर्ची अच्छे से काट ली है। टमाटर लेंगे, टमाटर को बीच में से काट लेंगे और टमाटर की लंबी लंबी स्लाइस काट लेंगे आराम आराम से। आप देख सकते हैं टमाटर को भी अच्छे से लंबी लंबी स्लाइस में काट लिया है। टमाटर काटने प्याज लेंगे, प्याज को भी अच्छे से छील लेंगे। प्याज को अच्छे छीलने के बाद प्याज को बीच में से काट लेंगे। बीच में से काटने लंबी लंबी स्लाइस काट लेंगे प्याज की भी। ऐसे आपको सारे प्याज काट लेना है। आप देख सकते हैं सारे प्याज को अच्छे से काट लिया है। सारे प्याज काटने के बाद कटी हुई ककड़ी डाल देंगे प्लेट के अंदर। टमाटर डाल देंगे, प्याज डाल देंगे, शिमला मिर्ची डाल देंगे, हरा धनिया डाल देंगे ऊपर से, नींबू का रस डाल देंगे, आधी चम्मच लाल मिर्ची डाल देंगे, चाट मसाला डाल देंगे आधी चम्मच नमक डाल देंगे। सबको अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं हमने सबको अच्छे से मिला लिया। सबको अच्छे से मिलाने के बाद आप देख सकते हैं सलाद बन के तैयार हो चुका है। खाने एकदम टेस्टी बना है। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। चैनल में नए सब्सक्राइब करें।